जिनको भी सूखी खांसी ज़्यादा परेशान कर रही है, यानी कि जिनको ड्राई कफ की समस्या है दोस्तों, उनके लिए आज मैं बहुत ही खास नुस्खा बता रही हूँ। चाहे कितना ही पुराना आपका जो है खांसी हो गया है, तो आप जो है इस नुस्खे को आजमा कर 3 से 4 दिन में ही अपनी सूखी खांसी से छुटकारा पा सकते हो। जितना भी कफ अंदर जम के सूख चुका है, आपको बार बार बीमार कर रहा है या फिर जल्दी ठीक नहीं होने दे रहा है, तो आप इस नुस्खे को आजमा लेना। आप 3 से 4 दिन में एकदम ठीक हो जाएंगे और आपका जितना भी सूखी खांसी की जो समस्या हो रही है वो एकदम ठीक हो जाएगी। तो सबसे पहले तो इस नुस्खे में हमें सामग्री क्या लेनी है वो यहाँ पे देख लेते हैं। सामग्री भी ऐसी रहेगी जो आसानी से सभी के घर में मिल जाती है, और नहीं भी होगी तो ज़्यादा महंगी सामग्री हमने नहीं ली है, आसानी से मिलने वाली और कम पैसों में ही मिलने वाली सामग्री से आपका ये काम जो है हो जाएगा। तो इस नुस्खे के लिए आपको करना क्या है, एक बार में 50 ग्राम जो है गुड़ ले लेना है दोस्तों। 50 ग्राम गुड़ के साथ में आप ये नुस्खा बनाकर तैयार कर लेना। 3 से 4 दिन इसे आजमाएंगे जब तक ये नुस्खा आपका चल जाएगा आसानी से। गुड़ लेने के बाद में आपको इस तरीके से या तो ग्रेटर की सहायता से आप ग्रेट कर लेना, या फिर चाकू से एकदम बारीक जो है इसके स्लाइस कट करना। तो उससे क्या है, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट जो गुड़ होता है वो आपको मिल जाएगा। और आपको इसके लिए एकदम जैसे गुड़ के अंदर डली होती है ना, वो डली नहीं चाहिए, सॉफ्ट गुड़ ही चाहिए। तो आप इस तरीके से बारीक चाकू से जो है इसकी लेयर निकाल लेना और फिर आप इस नुस्खे को बनाकर तैयार कर लेना। अगर इसके अंदर बड़ी बड़ी डलियां होंगी ना, पीस होंगे, तो आपको नुस्खा बनाने में थोड़ी दिक्कत आ सकती है। इसलिए यहाँ पे मैं आपको ये बता रही हूँ कि बारीक करना। अब जो इसके साथ में दूसरी चीज़ हम लेंगे दोस्तों, वो भी आपके घर में आसानी से मिल जाती है, वो है हल्दी पाउडर। रोजाना आप इसका इस्तेमाल सब्जी वगैरह में करते होंगे, तो ऐसी ही चीज़ें हमने ली है जो सभी के घर में आसानी से मिल जाती हैं। मैंने यहाँ पे जो गुड़ लिया है वो कम लिया है, क्योंकि ये नुस्खा मैं अभी आजमाने के लिए नहीं, सिर्फ आपके लिए बनाकर दिखा रही हूँ। अगर आपको सूखी खांसी की समस्या है तो आप 50 ग्राम गुड़ के साथ में बनाना, और 50 ग्राम गुड़ में आपको 2 चम्मच हल्दी पाउडर डालना है। मैंने ये थोड़ा बनाया है, इसलिए मैं इसके अंदर थोड़ा ही हल्दी पाउडर डालूंगी। तो आपको मैंने यहाँ पे इसका वजन के हिसाब से बता दिया है, आपको कितना लेना है आप उसी तरीके से बनाना, क्योंकि इसको आप बार बार थोड़ा थोड़ा नहीं बना पाएंगे। एक बार में 50 ग्राम गुड़ लेकर और उसमें जितनी हल्दी आपको बताई गई है उतनी डाल लेना, और फिर इसको एक साथ बना के रख लेना। और वही जो बना हुआ नुस्खा है आपका, वो 3 से 4 दिन आसानी से चलेगा। चम्मच आपको वो लेनी है जो चम्मच आपके घर में आप खाना खाने के लिए इस्तेमाल करते हैं ना, उस चम्मच का इस्तेमाल यहाँ पे आपको कर लेना है। मेरे पास है ये चम्मच भी छोटी है और हमने गुड़ भी कम लिया है, तो मैंने आपको सारा क्लियर बता दिया है आपको कितना किस तरह से ये बनाकर तैयार करना है। अब दोनों चीज इस तरीके से मिलाने के बाद में, और हम इसको हाथ की सहायता से ही इस तरीके से बिल्कुल एक सार कर लेंगे मिला के, जिससे कि जो गुड़ है और हल्दी पाउडर है वो पूरा मिलकर एक सार हो जाए, गुड़ अलग ना रहे और हल्दी अलग ना रहे। तो अच्छे से इसे मिला लेना। इसको आप हाथ से जितना मिलाते जाएंगे उतना ही ये सॉफ्ट होता चला जाएगा। शुरुआत में आपको लगेगा हल्का सा ये सूखा है, तो इसमें आपको कुछ भी मिलाने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ जैसे आपको बताया गया है ना, इतनी मात्रा में सामग्री लेके और आप हाथ से इसको अच्छे से मिक्स करते हुए इसी तरीके से बनाना, तो ये एकदम बढ़िया बन जाता है। बस इसमें थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा हाथ से जब आप इसे मिक्स करेंगे तो, लेकिन बहुत अच्छे से और बहुत बढ़िया नुस्खा जो है बनकर तैयार होता है दोस्तों। टाइम भी कितना, 5 मिनट का, ज़्यादा नहीं कि आप सोचे आधे घंटे का टाइम लगेगा, नहीं, 5 मिनट में ही जो है ये बनकर तैयार हो जाएगा। तो हमने यहाँ पे इसको इस तरीके से मिलाया है, आप देख रहे हैं। इसमें कोई कोई क्या है, हार्ड वाली डली भी चली गई है। अगर आपको ऐसा लगे ना, तो आप किसी चीज़ से इसे दबाकर अच्छे से और फिर सॉफ्ट कर लेना, तो ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी और एक सार भी हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये मिश्रण पूरा एक सार सा हो गया है। एक सार होने के बाद में आपको क्या करना है, इसकी आपको जो है ना, इसकी छोटी छोटी बोल बनानी है दोस्तों। बोल इस तरीके से कि एक बोल जो है कम से कम 5 ग्राम के आसपास की होनी चाहिए, ज़्यादा नहीं, 5 ग्राम के आसपास की बोल बनाकर तैयार कर लें। और अगर आप बोल बनाने के लिए मेहनत नहीं करना चाहते यहाँ पे, तो भी कोई बात नहीं है दोस्तों। आप अंदाजे से जो है ना, इसमें से 5 ग्राम के जितना लेना और उसको आपको एक बार में अच्छे से चबा चबा कर, यानी कि इस एक बोल को 5 ग्राम मिश्रण को खाने के लिए आपको कम से कम 4-5 मिनट का टाइम लगाना है। एकदम धीरे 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 आप चम्मच की सहायता से लेकर एकदम थोड़ा थोड़ा करके चाट चाट के भी खा सकते हो, और आप एक बोल मुंह में लेके उसको अच्छे से चबा चबा कर, जिससे कि इसका जितना भी लार के साथ में मुंह में रस बनेगा ना, वो धीरे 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 आपको निगलना है। तो उससे क्या होगा,
जितना भी कफ आपकी चेस्ट में जमा है, गले में जमा है, लंग्स में जमा है, वो पूरा सॉफ्ट होकर और पूरा निकल जाएगा दोस्तों। जब आपको लगे कि आपको फायदा होने लगा है तो उसके भी एक आध दिन बाद तक आप ये लेना, जिससे कि कफ जो जम गया है, ड्राई हो गया है, वो पूरा अच्छी तरह से निकल जाए। दिन में 3 बार आपको जो है इस मिश्रण का इसी तरीके से जैसे मैंने बताया है इसका आपको सेवन करना है दोस्तों। एक एक को चबाकर खाना अच्छे से। सुबह के टाइम में आप नाश्ता करने के बाद में जो है इसे अच्छे से चबाकर खा सकते हो। एक बार आप दोपहर में खा लेना और एक रात को जब आपका खाना वगैरह हो जाएगा उसको 1-2 घंटा हो जाएगा खाने के बाद में, और सोने से पहले आपको बिल्कुल धीरे धीरे इसे चबाकर और खाकर सो जाना है दोस्तों। अगर इसके बाद में आपको लगता है जैसे पानी वगैरह पीने की इच्छा होती है तो आप ठंडा पानी ना पिए। जब तक आप ये नुस्खा आजमाएंगे ना तो 4-5 दिन आपको हल्का सा गुनगुना पानी का ही सेवन करना है, जिससे कि जल्दी से आपका जो कफ है जमा हुआ वो पूरा बाहर निकल जाए और सूखी खांसी से आपको फायदा मिले। इसके साथ साथ अगर आपको ये नुस्खा करना है दोस्तों तो ये नुस्खा भी बेस्ट होता है। अगर किसी को बाई चांस जो मैंने पहले वाली बोल बताई है वो चबाकर आप नहीं खा सकते हो, बनाकर होता है किसी किसी को ऐसे हल्दी खाने से अच्छा नहीं लगता है उनको इसका टेस्ट, तो कोई बात नहीं है। आप रोजाना शाम को क्या करेंगे, जैसे 1 गिलास आप दूध ले लेना। जिनको ड्राई कफ की समस्या होती है वो दूध पी सकते हैं, उनको दूध नुकसान नहीं करता है। तो आपको मैं यहाँ पे बता रही हूँ 1 गिलास दूध में आपको आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालकर और उबाल लेना अच्छे से, और उबालने के बाद में जब वो गुनगुना रह जाए उसके बाद में आप उसका सेवन करना। अगर किसी को ये हल्दी वाला जो नुस्खा बताया मैंने गुड़ के साथ में, जिनको दूध पसंद नहीं है वो पहले वाला नुस्खा कर ले। दोनों ही नुस्खे जो है ना इस तरह के हैं, 3 से 4 दिन में आपका पूरा जो सूखा हुआ कफ है उसको मेल्ट करके पूरा बाहर कर देंगे, और आपकी जो सूखी खांसी है लगातार चल रही है, आपको परेशान कर रही है, बार बार आप बीमार पड़ रहे हैं, तो उसमें एकदम ही फायदा मिलेगा आपको। आप आजमा कर देखना। और अगर आपको ये नुस्खा पसंद आता है, आपको फायदा लगता है, तो नुस्खा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना दोस्तों, क्योंकि अभी क्या है ठंडी जो है ना जा रही है और कभी आ रही है, तो हमें कभी कभी क्या होता है पसीने भी आते हैं, कभी कभी क्या होता है सर्दी भी लगती है। तो इस समय जो है ना सर्दी जुकाम खांसी की समस्या सभी को बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है, ये चलती हुई ठंड। तो आप इस नुस्खे को ज़्यादा शेयर करना, जिससे कि इन छोटी छोटी घर की रखी हुई चीज़ों से ही सभी को बेहद फायदा मिले। जैसे कई बार हमने सुना है, देखा है कि खांसी जब होती है ना तो दवाइयाँ पी पी कर हम परेशान हो जाते हैं, जो बाहर की दवाइयाँ लेकर आते हैं हम, लेकिन फिर भी फायदा नहीं होता। और ये देसी नुस्खे ऐसे हैं कि आप कम खर्च में घर की चीज़ों से और ऐसी चीज़ों से जो आपको नुकसान नहीं करती है किसी भी हाल में, इन चीज़ों से ही नुस्खा बनाकर आप घर में आजमा सकते हो। तो ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट, और चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।